मैंने 1 कटोरी शुगर ली है, 1 कटोरी मैंने ऑयल डाला है, इसको अच्छे से मिक्स करूँगी। 1 कटोरी मैंने इसमें आटा ऐड किया है मैदे की जगह। ऐड सम मिल्क, बेकिंग पाउडर ऐड, कॉफ़ी पाउडर, वॉलनट ऐड करूँगी। सीड्स निकाल के डेट्स ऐड कर दी। इसको ओवन में डालूँगी 180 पे और